वेलकम बैक टू नवी वीडियो। और मैं आपका भाई समीर और आज भाई 250 और ड्यूक 390 यहाँ पे है। तो भाई हम लोग इसमें ये न्यू वाली है और ये पुरानी वाली है। तो भाई इसमें लगा हुआ है एससी प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट देख सकते हो और इसमें ये स्टॉक है। आज इन दोनों में कंपैरिजन बताते हैं कौन कितना तेज जाता है और किसमें क्या है। तो चलो भाई वीडियो में एंड तक बने रहो और एंजॉय करो। इन दोनों का देख सकते हो ये न्यू वाली और ये 390 है भाई इसका एग्जॉस्ट। बस ये स्टॉक है। स्टॉक वाले का सुना था इसका साउंड सुनो। स्टॉक साउंड सुनो। तो भाई ये स्टॉक ये न्यू वाली 390 का और ये असली ड्यूक ये 390 है 250 है। और ये रहा डिस्कवर में लगा हुआ है एक्रापॉविक का एग्जॉस्ट। तो भाई सुनाना साउंड। तो भाई ये रहा एक्रापॉविक का एग्जॉस्ट। और भाई स्पीड टेस्टिंग आपको दिखाते हैं इसमें कैसा स्पीड है क्या है। तो वीडियो में एंड तक बने रहो और देखते हैं और क्या क्या दिखा सकते हैं। स्पीड दिखाएंगे इनकी। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो भाई